हाँ, कक्षा 10वीं जनरल इंग्लिश की क्लास में आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ। चलिए आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपके टेक्सटुअल पोर्शन का लेसन नंबर 5 द स्नीज, जिसको लिखा है एंटोन चेखोव ने। तो चलिए पढ़ते हैं। स्नीज, इनको लिखा है एंटोन चेखोव ने। पहले पढ़ेंगे फिर समझेंगे बच्चों। One beautiful evening, Ivan Chervikov, a minor official, was sitting in the opera house watching a famous opera. As he sat there, he felt extremely relaxed and happy. But suddenly his face grew wrinkled, his eyes rolled, and he held his breath. He took off his glasses, bent forward, and ha-shoo, he sneezed. एक बहुत ही सुंदर शाम का समय था। इवान चेरविकॉफ नाम का एक जो छोटा अधिकारी था, वो कहाँ गया? एक फेमस ओपेरा यानी थिएटर, रंगमंच। आज के जैसे जैसे सिनेमा हॉल होते हैं, इससे पहले ओपेरा हाउस होते थे। तो वहां पर एक प्रसिद्ध ओपेरा, एक नाट्य को देखने के लिए वहां पर गया था। वो बहुत जैसे ही अपन कोई अपने पसंद की जगह पे पहुंचते हैं तो अपन रिलैक्स फील करते हैं, हैप्पी रहते हैं कि आज हम कुछ नई चीज देख रहे हैं। तो ऐसे ही वो वहां पर बैठ करके रिलैक्स हो गया और खुश हो गया। लेकिन अचानक से उसका फेस ग्रू रिंकल, उसके चेहरे पर झुर्रियां आ गई, उसकी आंखें घूम गई और उसने अपनी सांस को रोक लिया। तो ग्लासेस ने उसने अपने चश्मे को उतार दिया, आगे झुका और हा छू उसने छींक दिया बहुत जोर से। Now sneezing is not prohibited to anyone. Peasants sneeze, chief of police sneeze, and even politicians sneeze. Everyone sneezes. Naturally, Chervikov didn't feel embarrassed at what he had done. He wiped his nose with his handkerchief and glanced about him politely to make sure that he had not disturbed anyone by his sneezing. And then he felt deeply ashamed. He saw that an old man who was sitting in front of him was painfully wiping his bald spot and the back of his neck with his glove and muttering something. He was Chervikov recognized General Bridgelov of the Department of Highway. अब स्नीजिंग जो छींकना है वो किसी के लिए प्रोहिबिटेड यानी बंद तो है नहीं है। किसान छींकते हैं, पुलिस के बहुत बड़े बड़े जो मुख्य अधिकारी रहते हैं वो भी छींकते हैं, जो राजनेता हैं वो भी छींकते हैं। सारे लोग छींकना करते हैं, छींकने की प्रक्रिया करते हैं, क्योंकि ये बहुत नेचुरल फिनोमेना है किसी भी ह्यूमन बॉडी के लिए। चेरविकॉफ जो था उसको थोड़ा डर सा नहीं लगा, वो भय सा नहीं लगा। उसने सोचा कि पता नहीं मैंने क्या किया। उसने अपने हैंडकरचीफ यानी रुमाल से अपनी नाक पोंछी और थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ देखने लगा। देखा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि उसके छींकने से किसी को प्रॉब्लम हुई हो, उसने किसी को डिस्टर्ब तो नहीं किया। लेकिन तभी वो क्या हो गया, बहुत शर्मसार हो गया। अशेम्ड मतलब शर्मसार हो गया जब उसने देखा कि उसने अपने सामने की लाइन में बैठे हुए एक वृद्ध व्यक्ति के ऊपर छींक दिया है। और वो वृद्ध व्यक्ति कैसा था? गंजा था और उसके छींक की जो बूंदें थी वो उसके सर पर और नेक पे पड़ी थी। तो उस वृद्ध व्यक्ति ने अपने ग्लव से यानी हाथ के दस्तानों से बहुत ही बड़बड़ाते मटरिंग मतलब कुछ कुछ बोलते हुए उस जो बूंदे छींक का जो प्रभाव था उस हिस्से को उसने साफ किया। तब शेरविकॉफ ने देखा कि वो तो जनरल ब्रिजलोव हैं, जो कि यातायात के प्रमुख अधिकारी हैं। शर्म लगी और उसने उससे क्या बोला कि सॉरी, मुझे माफ कर दीजिए, मेरा मतलब ऐसे छींकने का नहीं था। अब जनरल ब्रिजलोव क्या कहते हैं? ओ सिट डाउन प्लीज, लेट मी लिसन टू व्हाट इज बीइंग सेड। Chervikov was terribly confused. He smiled idiotically and began watching the opera again. He looked at the stage but no longer felt happy. Anxiety was beginning to trouble him. During the next interval, he approached General Bridgeloff and murmured, I sneezed on your excellency. Excuse me. You see, I did not. ऐसे करके उसने बात की। उसने बोला, तब ब्रिजलॉफ ने उसको बोला, जनरल ब्रिजलॉफ ने, कि अच्छा रहने दो, बैठ जाओ, कोई बात नहीं, मुझे सुनने दो जो वो बोल रहा है, ओपेरा में जो हो रहा है मुझे उसको सुनने दो।
अब जो चेरविकॉफ था वो बहुत ज्यादा कंफ्यूज, जाने कैसा हो गया, मतलब उसके अंदर कुछ समझ नहीं पा रहा था कि वो क्या करे। उसने इडियोटिकली, मूर्खतापूर्ण ढंग से हंसा, स्माइल किया और फिर से उस ओपेरा को देखने लगा। लेकिन उसने ये देखा कि उसको बहुत अच्छा महसूस नहीं हो रहा था। मन में विचित्र प्रकार की चिंताएं कर रही थी जो कि उसको परेशान कर रही थी। जैसे ही ओपेरा का नेक्स्ट इंटरवल यानी बीच में थोड़ा सा अल्प विराम हुआ, वो फिर से जनरल ब्रिजलॉफ की तरफ पहुंचा और बोला कि आई स्नीज्ड ऑन योर एक्सीलेंसी, के माननीय, मैंने आपके ऊपर छींक दिया। एक्सक्यूज मी, मुझे माफ करिए, आप देख रहे हो मैं कुछ भी नहीं, ऐसा उसने बोला। डू इट टू, नहीं करना चाहता था। ओ इनफ ऑफ दैट, आई हैड ऑलरेडी फॉरगेटन अबाउट इट एंड यू कीप ऑन एट द सेम थिंग, सेड द जनरल इम्पेशली, ट्विचिंग हिज लोअर लिप इम्पेटेंसली। तो वो बोलता है, अरे अरे कोई बात नहीं, मैं सब कुछ भूल चुका हूँ और तुम उसी बात को बार बार मुझसे कर रहे हो। और उसने अपने नीचे हुए होठों को दबाते हुए ये शब्द उससे बोले। He says he has forgotten it, but there is malice in his eyes, thought Chervakov, glancing at the general suspiciously. He won't even speak. I must explain that I didn't mean it, that sneezing is a law of nature, or else he might think I was spitting. If he doesn't think so now, he will later. अब क्या हुआ, जब बेजलॉफ ने उसको क्या बोला, अरे अरे मैं ये सब भूल चुका हूँ, तुम मुझे बार बार ये बातें याद दिला बताने क्यों आ रहे हो। और अपने उसको उसने बहुत होठों को भींच करके ये शब्द बोला। लेकिन जो चेरविकॉफ था उसने बोला, वो सोच रहा था कि अरे ये इसने मुझसे बोला कि मैं भूल चुका हूँ, लेकिन उसकी आंखों में मेरी गलती के लिए कोई माफी नहीं थी। उसके अंदर आंखों में कोई वो चीज नहीं दिखी जिससे मुझे लगे कि वो भूल चुका। तो भी चलो वो सोचता है, कोई बात नहीं, उसने मुझसे बात नहीं की, कोई बात नहीं, लेकिन जो छींकना है वो तो एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। मैं तो यही उनको समझाने जा रहा था, लेकिन उनने ये मेरी बात ही नहीं सुनी। अब मैं क्या कर सकता हूँ। शायद सोचता है कि शायद उनको ऐसा लगा होगा कि मैंने उन पर स्पिट यानी थूक दिया है, और मैंने ऐसा भी नहीं किया है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, चलो मैं देखता हूँ। On reaching home, Chervikov told his wife about the incident. She was alarmed at first, but when she learned that Vezlov was not her husband's chief, she felt reassured. Still, you must go and apologize, she said. He might think you don't know how to behave in society. That's justice, said Chervikov. I have apologized, but he acted so curiously. He didn't say anything sensible, but then there was no time for conversation. अब जब चेरविकॉफ अपने घर पहुंच जाता है और उस जाने के बाद में अपनी पत्नी को उस घटना के बारे में बताता है। पहले तो उसकी पत्नी कुछ चिंतित होती है, लेकिन जैसे इसको पता चलता है कि जो ब्रिजलाफ है वो उसका मुख्य अधिकारी नहीं है, मतलब मेरा पति उसके अंडर में काम नहीं करता, तो वो थोड़ी निश्चिंत हो गई। लेकिन फिर भी उसने क्या कहा कि तुमको जाना चाहिए और अपोलाइज से क्षमा मांगना चाहिए। हो सकता है वो ये सोच रहे हो कि तुमको एक सभ्य समाज के अंतर्गत रहना नहीं आता। चेरविकॉफ कहता, हाँ सही बात है, मुझे उससे माफी मांगना चाहिए, लेकिन उनने मुझे कुछ ऐसा मौका दिया ही नहीं, ऐसा बातचीत करने का कोई समय ही नहीं मिला मुझको। The following day, Chervikov shaved, wore his new uniform, and went to Brizlov's office to explain things to him. In the general's reception room, there was a large crowd of petitioners. Sitting at a large table in the center of the room was the general, who had already begun his receptions. After he had interrogated several of petitioners, the general raised his eyes to Chervikov. अब दूसरे दिन फॉलोइंग डे मतलब नेक्स्ट डे चेरविकॉफ ने अपने दाढ़ी को बढ़िया तरीके से शेव किया, शेविंग किया, नई यूनिफॉर्म पहना और बहुत ही अच्छे टाइटली तैयार होकर के कहाँ पहुंच गया, ब्रिजलॉफ के ऑफिस पहुंच गया। क्यों पहुंच गया वो ब्रिजलॉफ के ऑफिस? क्योंकि वो ये बताना चाह रहा था कि मैंने उस पर जानबूझ के नहीं छींका था, ये तो एक जनरल प्रक्रिया है। जैसे ही वो जनरल के रूम में पहुंचा, रिसेप्शन रूम में पहुंचा, वहां बहुत सारी भीड़ थी निवेदनकर्ताओं की, और उन्होंने देखा कि एक बहुत बड़े टेबल में बीच में कौन बैठा है, जनरल बैठा हुआ है,
और जो उन निवेदनकर्ताओं की बातें सुन रहा है और उसको अटेंड कर रहा है। बहुत देर तक जब उसने बहुत सारे लोगों के निवेदन और याचिकाएं सुन ली, जनरल रेज्ड हिज आइज टू चेरविकॉफ। तब जनरल ने अपनी आंखें उठा के किसकी ओर देखा? चेरविकॉफ की तरफ देखा। Yesterday at Opera House, if you remember, Your Excellency, the little official began. I sneezed, accidentally spattered on you. Excuse, you are talking about the same thing again. What nonsense! What can I do for you? Chervikov turned pale. He won't speak to me. He said to himself, that means he is angry. I must explain the whole thing to him. अब शेरविकॉफ ने फिर से वही गाना चालू कर दिया। क्या बोला? अरे कल के दिन ओपेरा हाउस में, अगर आपको याद हो हे महामहिम, एक छोटा सा उसने ऑफिशियल ढंग से बोला कि मैंने छींका था और आपके ऊपर दुर्घटना बस वो छींक के कण जो है वो पहुंच गए थे, मुझे माफ, ऐसा बस बोला। तभी जनरल ब्रिजलॉफ ने क्या कहा? यू आर टॉकिंग अबाउट द सेम थिंग अगेन। तुम फिर से वही बात करने आए हैं। व्हाट नॉनसेंस! ये क्या बचकाना हरकत है? मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? इतना सुनने के बाद चेरविकॉफ था, उसका चेहरा पेल यानी पीला पड़ गया और उसने अपने आप से बोला, अरे ये मुझसे बात नहीं करना चाहता, इसका मतलब है कि ये मुझसे गुस्सा है, लेकिन मुझे फिर भी उसको क्या करना है? एक्सप्लेन करना है सारी चीजें कि क्या हुआ। थैंक यू बच्चों, यहाँ तक आज हमने पढ़ा। अब हम अपने नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे की कहानी को पूरा करेंगे। तब तक आप इसे अच्छे से पढ़िए, लर्न करिए और समझिए।